स्टोरी एक दिन गारागमल ने अपने जालों को मजीद ताकतवर बनाया और एक बार फिर समर्फिस को पकड़ने का मंसूबा बनाया इस बार इसने न सिर्फ जाल तैयार किए थे बल्कि कुछ जादुई मखलूक भी पालतू बना रखी थी ताका समर्फिस को आसानी से काबू किया जा सके वो समरफिस के गांव की तरफ रवाना हुआ दिल में इरादा था कि आज वो उन्हें कभी नहीं बचने देगा समरफिस गांव में खुशी खुशी अपने कामों में मसरूफ थे जब अचानक गारागमल ने उन्हें घेर लिया गारागमल ने फ़ौरन जाल फेंका और समरफिज़ के गांव को मुकम्मल तौर पर घेर लिया इसके जादुई मखलूक समरफिज़ को किसी न किसी तरह काबू करने की कोशिश कर रही थी गारागमल ने बगल में जादुई किताब को खोला और तेज़ आवाज़ में कहा अब तुम समरफ़ कभी नहीं बच पाओगे लेकिन समरफिज़ ने इसका मुकाबला करने के लिए फौरन अपनी अक्ल और चालाकी का इस्तेमाल किया सबसे पहले सिमरफ जो सबसे ज्यादा जहीन था फ़ौरन समझ गया कि इसका मुकाबला करने का बेहतरीन तरीका एक और जादू का इस्तेमाल करना है इसने गांव के बाकी समरफज को जमा किया और उनसे कहा हमें जाल के अंदर फंसने से बचना होगा हमें एक हिमत अमली बनानी होगी समरफ़ पापा सिमरफ की क़्यादत में गारगमल के जाल के करीब पहुंचे और उसके जादुई मखलूक को धोखा देने के लिए एक मंसूबा तैयार किया पापा सिमरफ ने कहा हम सब एक साथ मिलकर गारागमल के जाल के अंदर जाकर इसे चकमा देंगे और फिर अचानक गायब हो जाएंगे। सब समरफ ने इस प्लान पर अमल करने का फैसला किया और जैसे ही गारागमल की मखलूक जाल को मजबूती से खींचने लगे समरफ़ ने अपनी तेज रफ्तारी और चालाकी से जाल में फंसने वाले हिस्से से खुद को निकाल लिया इस दौरान सकवाशी सिमरफ और समरफेक ने गारागमल की मखलूक को बेवकूफ बना दिया और उन्हें हंसी मजाक में उलझाया गारागमल जो समझ रहा था कि अब उसके जाल में समरफिज मुकम्मल तौर पर फंस चुके हैं जब उसने जाल खेचा तो इसे सिर्फ हुआ में उड़ते हुए बुलबुले नज़र आए और समरफिज कहीं नज़र न आए गारगमल गुस्से से बिफर गया और बोला ये समरफिस कभी नहीं हारेंगे पापा सिमरफ ने एक तरफ खड़े होकर कहा ये सिर्फ़ हमारी जहानत और आपकी ज़िद का नतीजा है गारागमल हम हमेशा एक दूसरे के साथ मिलकर मुश्किलात का मुकाबला करते हैं और जब तक हम एक साथ हैं कोई भी हमें शिकस्त नहीं दे सकता गारागमल मजीद गुस्से में आ गया लेकिन समरफिस ने अपने इतिहाद और चालाकी का मुजाहरा करते हुए गारागमल के जाल और मंसूबों को नाकाम बनाना जारी रखा आखिरकार गारागमल हारकर वापस अपनी चमकदार और तारीख झेल के कमरे में जाकर बैठ गया और कहा ये समरफिज कभी नहीं हारेंगे लेकिन समरफिज गांव वापस जाकर अपनी जीत का जश्न मनाते रहे वो जानते थे कि जब तक वो एक दूसरे के साथ हैं वो किसी भी दुश्मन का मुकाबला कर सकते हैं ये कहानी हमें सिखाती है कि इतिहाद दोस्ती और अक़ल की ताकत से बड़ी से बड़ी मुश्किलात को भी शिकस्त दी जा सकती है